नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर वीके वर्मा। साथियों, यदि आपको भी सर्दी जुकाम के कारण ज़्यादा मात्रा में कफ बना करता है, कफ निकल नहीं पाता है, बलगम ज़्यादा होने के कारण सीने से घड़घड़ाहट की आवाज़ आती रहती है, रात में सोते वक्त ज़्यादा मात्रा में खांसी उत्पन्न हुआ करती है, इन तमाम तरह की समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए आज हम होम्योपैथिक में एक रामबाण दवा एंटीमटार 30 पोटेंसी के बारे में बात करने जा रहे हैं। यदि आपको भी ज़्यादा मात्रा में इस तरह की समस्या उत्पन्न हो रही है तो एंटीमटार 30 पोटेंसी की दवा का उपयोग सुबह दोपहर शाम 4-4 बूंद यदि कुछ दिनों तक करते हैं तो इस तरह की सभी समस्या जड़ से ठीक हो जाती है। धन्यवाद।